हेलो दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत दिनों के बाद वीडियो अपलोड कर रही हूँ और वीडियो बना भी रही हूँ क्योंकि दोस्तों टाइम नहीं मिलता है। इसलिए आज मैं टाइम निकाल के आपके लिए वीडियो बना रही हूँ। तो दोस्तों, ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, बहुत ज़रूरी है, सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और अपने दोस्तों में भी हमारे लिंक को शेयर करिए। ठीक है दोस्तों, तो आज बहुत ज़रूरी इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाला है। दोस्तों, ये वीडियो आप ज़रूर देखिए और अगर आपको कुछ लगे तो समझ में नहीं आए तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। हाँ दोस्तों, अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, तो सबसे पहले आज हम देखेंगे कि एएफपी मतलब एएफपी का फुल फॉर्म है एक्यूट प्लासिड पैरालिसिस। ठीक है, जिसको हिंदी में कहते हैं एकाएक लूंज पुंज लकवा। आजकल हम देखते हैं कि ज़्यादातर लोगों को लकवा बहुत ज़्यादा हो रहा है, लकवा बहुत ज़्यादा फैल रहा है। इसलिए दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो लकवा कैसे होता है वो अपन देखते हैं कि दोस्तों देखते हैं पिछले 6 माह के दौरान 15 वर्ष तक कोई भी बच्चा जिसका कोई भी अंग किसी भी कारण अचानक से लूंज अथवा कमजोर हो गया हो। ठीक है, मतलब अपने बॉडी का कोई भी पार्ट काम नहीं कर रहा हो या लूज या कमजोर हो गया है। ठीक है, तो हमें तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए। वो लकवा के सिम्टम्स लक्षण हो सकते हैं। अब हम देखते हैं दूसरा पॉइंट है खसरा एवं रूबेला, जिसको इंग्लिश में कहते हैं मीजल्स एंड रूबेला। इसके अंदर हम देखते हैं यदि किसी व्यक्ति को बुखार के साथ चकत्ते, लाल सूखे दाने हो, वो खसरा एवं रूबेला के अंतर्गत रिपोर्ट किया जाता है। जैसे किसी व्यक्ति को अपने शरीर पे कोई आके अपन को दिखाता है, उसको मतलब फुंसियाँ होती हो जो लाल छत्ते बन जाते हैं रेड कलर की। ठीक है, उसको हम मिजल्स रूबेला के अंदर देखते हैं। फिर इसके बाद हम देखते हैं डिप्थेरिया मतलब गलघोटू। यदि किसी व्यक्ति को बुखार, गले में दर्द एवं टॉन्सिल का लाल होना, खांसी एवं टॉन्सिल या उसके आसपास वाइट, डार्क ग्रे, थक्का, झिल्ली होना। हाँ दोस्तों, यदि किसी व्यक्ति को टॉन्सिल के साथ जैसे अपन उसको देख सकते हैं। दोस्तों, मैं आपके लिए ये फ़ोटो भी अपलोड करूँगी, आप इस फोटो में ज़रूर देख सकते हैं कि अपने टॉन्सिल अगर किसी को हो जाता है तो उसके अंदर मतलब उसको वाइट ग्रे कलर की झिल्ली भी दिखाई देगी। ठीक है, वो है डिप्थेरिया गलघोटू। अब हम देखते हैं काली खांसी मतलब पर्टुसिस। काली खांसी को हम कहते हैं पर्टुसिस। इसके अंदर यदि किसी व्यक्ति को कम से कम 2 सप्ताह से खांसी हो एवं इनमें से कोई भी एक लक्षण हो, खांसी का लगातार होना, खांसने के बाद सांस लेने की जोरदार आवाज आना, खांसने के तुरंत बाद उल्टी का होना, मतलब दोस्तों इसके अंदर यदि किसी व्यक्ति को 2 सप्ताह से अधिक खांसी हो तो उसको हम टीबी के लक्षण भी मान सकते हैं। और काली खांसी तब होती है जब कोई लगातार खांसता है, फिर थोड़ी देर खांसी रुक जाती है, इसके बाद फिर खांसता है, फिर थोड़ी देर खांसी रुक जाती है, फिर खांसता है और अपने खांसते खांसते अपने गले से एक अलग आवाज़ निकलने लगती है, या फिर खांसते खांसते बच्चा उल्टी कर देता है, तब हम उसे काली खांसी या पर्टुसिस कहते हैं। अब हम देखते हैं टिटनेस, नियोनेटल टिटनेस मतलब नवजात टिटनेस। इसके अंदर
जीवन के पहले 2 दिन के दौरान सोचने एवं रोने की सामान्य क्षमता वाला कोई नवजात जिसे 3 दिन से 28 दिन की आयु के बीच सामान्य रूप से माँ का दूध ना सूझ पाना, ना रोना और शरीर का कड़ापन, अगर छोटा बच्चा हो, जैसे कि 3 दिन से 28 दिन का बच्चा, जिसके अंदर जो बच्चा बराबर दूध नहीं पीता हो, ठीक है, उसको दूध पीने में प्रॉब्लम हो और बराबर नहीं रोता हो, ठीक है, तो ऐसे बच्चे मतलब उसको नवजात टिटनेस मतलब नियोनेटल टिटनेस कहते हैं। तो ये लक्षण दोस्तों आप ज़रूर देखिए। ये फोटो देखिए दोस्तों, इस फोटो में ये चित्र देख के, डायग्राम देख के आप समझ जाओगे कि किस बीमारी, कोई बीमारी होती है तो बच्चा कैसे मतलब किस तरीके से वो अपन को रिस्पॉन्स करेगा, कैसा हो जाएगा, ये देख के आप समझ सकते हो, ठीक है। हाँ दोस्तों, ये वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। आप हमारी वीडियो में बने रहें और हमारे चैनल को मेन बात सब्सक्राइब ज़रूर कर ले दोस्तों। ऐसी बीमारियां बहुत ज़रूरी है जानना, इसलिए हमारे वीडियो को देखें, कमेंट्स करें और जो भी प्रॉब्लम है हमें ज़रूर बताएं।